ये देखो पूरा इलेक्ट्रिक है। इंडिया में आ गए भाई, इंडिया में भी पूरा इलेक्ट्रिक ट्रक भी आ गया। पहले कारें देखी होंगी, ये इलेक्ट्रिक ट्रक देखो नॉर्मल रास्तों में, कच्चे रास्तों में। ये रास्ता देख रहे हो, ये बेटरा बॉक्स, और ये गाड़ी पूरी इंडियन ब्रांड नहीं है, बाहर का है, चाइनीज़ ब्रांड है, पर अच्छी माइलेज है। कह रहे 200 किलोमीटर एक बार चार्ज करने पे 1 घंटे में फुल चार्ज हो जाता है। इतना लोड ये कच्चे रास्तों में चलता है, कच्चे रास्तों में भी कामयाब है, फुल कामयाब है। डीजल और सीएनजी जितना कामयाब है। वही भाई इंडिया भी तरक्की कर रहा, देख रहे हो।